इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट सिटी सिला शहर के बारे में तो सुबह पंजाब के दारकूमत लाहौर के शुमाल में सत्तर किलोमीटर या फिर दो घंटे की मुसाफत पर मौजूद पहलवानों के शहर गुजरां को कराची और फैसलाबाद के बाद पाकिस्तान का तीसरा सबसे बड़ा सनती शहर माना जाता है इसके अलावा पाकिस्तान के मजबूरी सालाना जी का पाँच फीसद सिर्फ गुजरा जनरेट करता है आपको ये जानकर भी हैरत होगी की बॉलीवुड के सुपर गोविंदा और हृतिक रोशन का भी इस शहर से गहरा ताल्लुक है और बहुत ही कम लोग ये बात जानते है की शेर मैसूर टीपू सुल्तान शहीद के बाद अंग्रेजों को शिकस्त इसी शहर के सपूतों ने दी थी और आजादी तक अंग्रेज सरकार का नाक में दम किए रखा आज हम गुजरावाला शहर के मुतालिक ऐसे हक मंजरेआम पर ला रहे हैं जिन्हें जानकर आपकी आंखें भी खुली रह जाएंगी खासकर इस शहर का लिटरेसी रेट यानी कि यहाँ पर पढ़े लिखे लोगों की तादाद जानकर अगर आपको टॉक शॉक चैनल की ये फैक्ट से भरपूर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो अभी सब्सक्राइब के बटन को दबाकर और बिना आवाज वाला घंटी का आइकॉन क्लिक करके टॉक शो की फैमिली का हिस्सा जरूर बन जाए ताकि हमारी हर जबरदस्त वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे फैक्ट नंबर वन दोस्तों गुजरा वाला का मतलब गोजरों का घर है और इस शहर में गोजरों और जाटों की एक सरियत है जबकि एक गाँव आए गोजरा की नस्बत ऐसी इसका नाम गुजराव वाला पड़ा कहा जाता है की कश्मीर ऐसी आए गोजरों ने इस जगह को सत्तरवी और अठारहवी सदी में आबाद किया लेकिन पांच साल पहले इस जगह का पुराना नाम खान परसानी था जो की जाटों के एक कबीर सानसी ने एक गांव को बसा इसे दिया मुगलिया दौर में ये शहर पूरे बरे सगीर में असला साजी की वजह से शुरू रखता था गोजरा वाला के असला खानों में बेहतरीन तलवारें बंदूकें और तोपे बनती थी जिसका सबूत लाहौर की माल रोड पर खड़ी वो तारीखी तोप है जो आज भी अपनी जबरदस्त हालत में मौजूद है मुगलों के जमाने में इस शहर के ग्यारह दरवाजे थे और एक चौड़ी फसील हुआ करती थी लेकिन जमाने की मार ने सब कुछ धूल में मिला दिया और अब सिर्फ चंद दरवाजे ही नजर आते हैं जिनमें सियाल को दरवाजा लोगों की तवज्जा का मरकज बनता है फैक्ट नंबर टू दोस्तों मुगल बादशाह औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद मुगलिया सल्तनत जवाल का शिकार हो गयी दिल्ली का तख्त हासिल करने के लिए होने वाली खून रेज जंगों ने बहुत से कबीलों और कौमों को बगावत आरोप इन्हीं में ऐसी एक चरत सिंह था जिसने सिख सल्तनत की बुनियाद रखी और गोजरों और जाटों को पे दर पे हमले करके शिकस्त देकर गुजरहा के नवाही इलाकों पर कब्जा कर लिया इसके बेटे महान सिंह ने सल्तनत को मजीद वसूत दी जबकि सिखों की वसी सल्तनत का मालिक महाराजा रंजीत सिंह इसी शहर में पैदा हुआ था और लाहौर को फतेह करने के बाद दारुल हुकूमत दार से लाहौर मुंतकिल कर दिया गया फैक्ट नंबर थ्री महाराजा रंजीत सिंह के मरने के बाद इसके जानशीन तख्त के लिए आपस में खून रेजी में मुलविस हो गए जिसका फायदा अंग्रेजों ने उठाया और अठारह सौ उनचालीस में सिखों को शिकस्त देखकर अंग्रेज गुजरा वाला आरोप काबिज हो गए लेकिन इस कब्जे से पहले यहाँ के जाटो और गुजरों ने रियासत मैसूर की टीपू सुल्तान की तरह इनको मैदान जंग में शिकस्त भी दी और लाहौर के पर यहाँ शदीद मुजामत जारी रखी यहाँ के लोगों की बगावत और सरकशी की वजह ऐसी अपनी सौ साल तारीख में अंग्रेज हुकूमत ने पहली बार उन्नीस सौ उन्नीस में शहर की आबादी आरोप जंगी तैयारों ऐसी बमबारी की जिसके नतीजे में हजारों लोग लुक में अजल भी बने लेकिन फिर भी यहाँ के लोगों की आज़ादी की तड़प को खत्म न किया जा सका और ये जिद्दोजहद आखिरकार उन्नीस सौ सैतालीस में पाकिस्तान बनने तक जारी रही फैक्ट नंबर फोर दोस्तों रचना दुआब यानी की दो दरियाओं रावी और चनाब के दरमियान वाकई इस जरखेज सरजमीन का कुल रकबा दो सौ चालीस स्कोर किलोमीटर है जबकि यहाँ पर तेईस लाख अफराद आबाद है गुजरा वाला शहर आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का पांचवा सबसे बड़ा शहर है गोजर जट राजपूत अरई आवान और सैयद यहाँ की बड़ी बरादरिया है तहम इस शहर में गैर मुस्लिम आबादी भी इंतहाई कलील तादाद में मौजूद है यहाँ के लोगों की जुबान पंजाबी है जबकि पाकिस्तान की कौमी जुबान उर्दू के अलावा डी माझी और पोटोहरी जुबाने भी यहाँ पर बोली और समझी जाती है फैक्ट नंबर फाइव दोस्तों जैसा कि माजी में यहाँ के सनतकार असला साजी में महारत रखते थे और असला साजी में इनका कोई सानी नहीं था वैसे ही आज के जदीद दौर में यहाँ के सनतकार भी पूरी दुनिया में अपनी महारत का लोहा मनवा चुके हैं आपको ये जानकर इंतई है, हैरत होगी कि पाकिस्तान के उन्नीस में वजूद में आने के वक्त यहाँ पर सिर्फ चालीस छोटे बड़े कारखाने मौजूद थे लेकिन अब सन्नती शहर होने की वजह से यहाँ पर एक सौ ज्यादा तो सिर्फ पंखे बनाने वाले यूनिट्स कायम है गुजरा वाला में साढ़े छह हजार ऐसी ज्यादा मुख्य कारखाने और फैक्ट्रिया कायम है जिनमें मट्टी के बर्तनों सेरेमिक चमड़े के जूते और पावरलूम और टेक्सटाइल यूनिट्स शामिल हैं, जो कि पूरी दुनिया में शोरत रखते हैं जबकि पाकिस्तान का पहला प्रेशर कुकर और पहली प्लास्टिक चेयर भी इसी शहर में बने थे सियालकोट गुजरात और गुजरा वाला को सनती शहर होने की वजह ऐसी इन तीनों को मजमुई तौर पर गोल्डन ट्राइंगल भी कहा जाता है इसके अलावा दरिया रावी और दरियाए चनाब के दरमियान दो मिलियन हेक्टर यानी के सात करोड़ एकड़ पे मौजूद इस जबरदस्त जमीन की वजह से गुजरावाला के बासमती चावल को पूरी दुनिया में बहुत अच्छी पहचान हासिल है जबकि चावलों की एक्सपोर्ट के हवाले से यहाँ पर मिलने वाला जरे मुबादला सालाना दो बिलियन डॉलर यानी कि पाकिस्तानी पैंतीस हजार करोड़ पैसे भी ज्यादा है जो कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री के, के बाद दूसरा सबसे बड़ा मुनाफा है फैक्ट नंबर सिक्स दोस्तों गुजरा वाला शहर का जिक्र हो और इनके खानों खासकर चिड़ों और बटेरों का जिक्र ना हो ऐसा मुमकिन नहीं दोस्तों अगर आप गुजरा वाला के चिड़े खा चुके हैं तो कमेंट सेक्शन में यस या नो लिख हमें आगा जरूर करें लाहौर ऐसी इस्लामाबाद की तरफ आते हुए जी रोड यानी के ग्रैंड ट्रंक रोड आरोप मौजूद इस शहर में दाखिल होते ही आपको चिड़े बटेरे सीरी पाए हड़ीसा और कढ़ाई की खुशबुए अपनी जानब खेच लेंगी शहबाज रेस्टोरेंट के चिड़ों का पूरे गुजरा वाला में कोई सानी नहीं जबकि गनी के सिरी पाए जो कि लाहौर के फर्चे के पाए के दूसरे नंबर पर आते हैं वो भी लाजवाब हैं आपको ये जानकर भी हैरत का एक झटका लगेगा कि यहाँ के लोग रोजाना का सत्तर टन से ज्यादा गोश्त खा जाते हैं और मजाक के तौर पर यह भी कहा जाता है कि गुजरा वाला के तो बकरे भी गोश्त खाते हैं पर हकीकत ये खुश खुराक लोगों का शहर है जो कि अच्छा खाना और अपने मेहमानों को अच्छा खिलाना पसंद करते हैं इसके अलावा डेयरी प्रोडक्ट में खुद कफील होने की वजह से यहाँ की देसी मिठाइयाँ मुल्क भर में मशहूर है जबकि इमनाबाद की बर्फी का जायका भी लाजवाब है रावली की कुल्फी जो कि बाबा कुल्फी वाला के नाम से जानी जाती है इसकी शोहरत तो हर जुबान आम है इसके अलावा गुजरा वाला की बदामों वाली सरधाई तो आपके अंदर ठंडक पैदा कर देगी और आप यहाँ की चल चलाती गर्मियों में भी सुकून महसूस करेंगे इन खानों और जायकों का सुनकर अगर आपके भी मुँह में पानी भराया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर दें फैक्ट नंबर सेवन दोस्तों यहाँ पहलवानी और शहर एक दूसरे से गले मिलते हैं क्योंकि यहाँ शहर का हर बीस में से एक शहरी किसी ना किसी तरह पहलवानी या फिर पहलवानी के अखाड़े से वाबस्ता है गुजरावाला ने बड़े सिगीर के मशहूर पहलवान पैदा किए जिन्होंने अपनी महारत और ताकत का लोहा पूरी दुनिया में मनवाया पाकिस्तान की आबादी ऐसी कबल ग्रेट गामा पहलवान जिनका असल नाम गुलाम मोहम्मद बख्श था बड़े सगीर पाको हिंद के नाकाबले शिकस्त चैंपियन बने रुश्तम जमा का खिताब भी जीता लेकिन गुजरावाला के एक पहलवान रहीम सुल्तानी वाला ने अजीम गामा पहलवान के साथ दो बार कुश्ती लड़ी और रुस्तम हिंद का खिताब भी जीता रहीम बख्श पहलवान सुल्तानी वाला रुस्तम हिंद यूनस पहलवान सितारे पाकिस्तान अच्छा पहलवान शेर पाकिस्तान और गोगा पहलवान और बहुत से ऐसे भी पहलवान थे जिन्होंने इस शहर को पहलवानों का शहर बनाया आज भी सबसे ज्यादा पहलवान इसी शहर से पैदा होते हैं और दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं फैक्ट नंबर एट दोस्तों खाबों और पहलवानी से हटकर आपके लिए यकीन करना इस बात पर बहुत ही मुश्किल होगा कि गुजरावाला का लिटरेसी रेट यहाँ पर पढ़े लिखे लोगों का तनासुब कुल आबादी का सतासी फीसद है जबकि यहाँ अजीम फनकारों अदीबों शायरों और मौसी ने भी जन्म लिया और शोहरत की मंजिलें तय की स्टेज की दुनिया के बेताज बादशाह और कॉमेडियन अमानुल्लाह इसी सरजमीन पर पैदा हुए जबकि हसबे हाल प्रोग्राम की जान सोहेल अहमद उर्फ अजीजी का ताल्लुक भी इसी शहर से है अमान उल्लाह और सोहेल अहमद के स्टेज ड्रामो के साथ पप्पू बराल भी इसी शहर के बासी थे बर्रे सगीर पाको हिंद के सबसे बड़े कॉमेडियन मुनवर जरीफ भी इसी शहर में पैदा हुए और एक लंबे अरसे तक लोगों के दिलों पर राज भी करते रहे इसके अलावा मशहूर अदाकारा बुशरा अंसारी भी इसी शहर में पली बढ़ी लेकिन आपके लिए यकीन हैरत का बायसा के पाकिस्तान और भारत में मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़ने वाले सिंगर आतिफ असलम गुजरावाला की तहसील वजीराबाद की गलियों में पले बढ़े इस सबसे बढ़कर पाकिस्तानी फौज के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का ताल्लुक भी इसी शहर से है इसके अलावा बॉलीवुड एक्टर गोविंदा के वालिद अरन कुमार आहूजा गुजरावाला में पैदा हुए थे और फिल्म इंडस्ट्री में किस्मत आजमाई के लिए मुंबई चले गए जबकि हृतिक रोशन के दादा मशहूर म्यूजिक डायरेक्टर रोशन लाल नागड़ भी भारत के बहुत बड़े म्यूजिक डायरेक्टर थे जो, जो इसी शहर में पैदा भी हुए और जवान भी हुए फैक्ट नंबर नाइन दोस्तों पाकिस्तान के दूसरे शहरों की तरह इस शहर में भी काफी कदीम इमारतें मौजूद है जिनमें ज्यादातर सिख दौर और बाद में अंग्रेज दौर की छाप नज़र आती है एमनाबाद में मौजूद रोडी गुरुद्वारा सिखों में एक खास अहमियत रखता है क्योंकि यहाँ पर सिखों के पेशवा बाबा गुरु नानक ने क्या किया था इसके अलावा सिख दौर की पुरानी हवेलिया जिनमें महाराजा रंजीत सिंह की हवेली सहर फहरिस्त है आज भी मौजूद है जबकि सिखों के कई गुरुद्वारे आज भी इस शहर में पाए जाते हैं शहर का शीरा वाला बाग सियाहों को पुरसकून और फितरी माहौल मुहैया करता है मुगलिया दौर में तामीर किए गए ग्यारह दरवाजों में से सिर्फ एक सियालकोटी दरवाजा आज भी माजी की दास्तान सुनाता है उन्नीस सौ छह में अंग्रेज सरकार ने फैसलाबाद की तरह यहाँ भी शहर के वस्त में घंटा घर तामीर करवाया था जबकि पंजाब का पहला रेलवे स्टेशन भी अंग्रेजों ने गुजरावाला में काम किया और स्टील का बना हुआ अलेक्जेंडर ब्रिज अठारह में अंग्रेजों ने ही तामीर किया था और आज भी इस पर से रेलगाड़ी गुजरती है फैक्ट नंबर टेन दोस्तों रचना धुआव की वजह से पंजाब के दूसरे शहरों की निस्बत गुजरावाला में बारिशें सबसे ज्यादा होती हैं लेकिन गर्मियों में यहाँ मौसम खुश्क रहता है और गर्द आलूद हवाएं भी चलती हैं जबकि दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है सर्दियों में यहाँ धुंध डेरे डाल लेती है और दर्जा हरारत पांच सेंटीग्रेड तक गिर जाता है मौसम की मुनासिबत से यहाँ चावलों गन्दुम आलू जौ और बाजरा काश्त किए जाते हैं ताहम चावल इस खत्ते की अवलीन फसल है दोस्तों पहलवानों और फनकारों की इस सरजमीन गुजरा भला के बारे में अगर आपको कोई अनोखी बात मालूम है जो इस वीडियो में हमने नहीं बताई तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताए और टॉक शॉक फैमिली का हिस्सा बनने के लिए सब्सक्राइब के बटन को भी जरूर क्लिक करें आपसे बहुत जल्द एक और जबरदस्त वीडियो में मुलाकात होती है जब तक अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें अल्लाह हाफिज